एक छोटू बंदर ट्रैक्टर लेके जा रहा था, तभी वहाँ रुक जाता है और ट्राली को देखता है। तभी एक और छोटू बंदर आता है और वहाँ कुछ सामान देता है उसे। फिर वहाँ सामान ले लेता है, ये तो गिटके से, फिर वहाँ ट्रॉली पे रख देता है और वहाँ ट्रैक्टर लेकर के फिर जाने लगता है। पीछे पीछे छोटू बंदर बैग लेके जाता है और फिर वहाँ घर में वैक्यूम लगा करके कुछ साफ करता है और वहाँ इधर देखता है। फिर वहाँ सोता है और फिर वहाँ सुबह हो जाती है, घर पर बिजलियाँ कड़कती है और वहाँ सो रहा था, तभी जागता है और देखता है कि एकदम बिजली कैसे कड़क रही है और रोने